Hello first class, get ready for today's EVS class. Students, as you know, we are doing block 11, living and non-living things. And in the last class, we have learned that living things need food and living things grow. And today we will find out how else living things are different from non-living things. I hope it is clear to you all. So here are some questions. Question number one is, how do you move? Do you move on your own or need battery or engine? क्या आपको मूव करने के लिए किसी बैटरी और इंजन की ज़रूरत होती है या फिर आप खुद से मूव करते हो? Or does someone pushes and pulls you? Next one is, how do non-living things move? Non-living things कैसे मूव करती हैं? So let's discuss the answers. All living things move by themselves or on their own. जो भी लिविंग थिंग्स होती हैं वो खुद से मूव करती हैं. नेक्स्ट वन इज, सम नॉन लिविंग थिंग्स लाइक व्हीकल्स, फैन एंड चेयर ऑल्सो मूव, बट दे डू नॉट मूव बाय देमसेल्व्स. दे आइदर हैव एन इंजन और नीड इलेक्ट्रिसिटी और बैटरी टू मूव. सो कुछ व्हीकल्स आप देखते हो, फैन, चेयर, ये भी मूव करते हैं लेकिन ये खुद से मूव नहीं करते, इन्हें इंजन की ज़रूरत होती है. जैसे व्हीकल्स को इंजन की ज़रूरत होती है, फैन को इलेक्ट्रिसिटी की ज़रूरत होती है. और एंड वी पुश और पुल दैम टू मेक दैम मूव. और जैसे चेयर को हम पुश करते हैं या फिर हम पुल करते हैं ना मूव करने के लिए. क्लियर? आई होप आंसर्स आर क्लियर टू यू ऑल. नाउ स्टूडेंट्स टेल मी, प्लांट्स आर लिविंग थिंग्स. Do they move too? How do you know plants move? Let's discuss some important facts about this lesson. Plants also move. They move or bend towards the sunlight. आप देख सकते हो sunlight की तरफ plants जो हैं वो move करते हैं या फिर bend हो जाते हैं. Their roots also move down in the soil. उनकी roots जो हैं वो soil में move करती हैं, मिट्टी के नीचे move करती हैं. Clear? नेक्स्ट पार्ट इज हायर ऑर्डर थिंकिंग क्वेश्चन. क्वेश्चन इज, वाटर इन अ रिवर और सी मूव्स ऑन इट्स ओन. वाटर जो है वो किसी सी में, समुद्र में या फिर किसी भी रिवर में खुद से मूव करता है. इज वाटर अ लिविंग थिंग? क्या वाटर लिविंग थिंग है? व्हाई डू यू थिंक सो? सो लेट्स डिस्कस. वाटर इज नॉट अ लिविंग थिंग. इट लुक्स लाइक इट इज मूविंग ऑन इट्स ओन, बट इट इज एयर दैट पुशेज द वॉटर टू मूव. लेकिन ये एयर होती है जो कि वाटर को हेल्प करती है पुश करने के लिए, उसको मूव करने के लिए. इफ़ वी पुट अ ड्रॉप ऑफ वाटर ऑन द टेबल, इट विल नॉट मूव ऑन इट्स ओन. अगर हम वाटर की एक ड्रॉप को टेबल पे रख देंगे तो वो मूव नहीं करेगी. सो वाटर लिविंग थिंग नहीं है क्योंकि वाटर खुद से मूव नहीं करता. आई होप यू अंडरस्टैंड दैट. नाउ स्टूडेंट्स प्लीज़ ओपन योर वर्कशीट. Is it moving? Question number one is, complete the table. First thing is bus. Does it move? Yes, it moves. How does it move? An engine helps it to move. Engine ki help se bus move karti hai na. Next part is, does it move on its own? No, it does not move from its own. Is it a living or non-living thing? This is a non-living thing. Clear? Next part is baby. Does it move? Yes, it moves. How does it move? Crawl. Baby crawl करता है ना अपने hands और legs का use करके. Does it move on its own? Yes, ये खुद से move करता है. Is it a living or non-living thing? Baby is a living thing. Clear? Next one is cup. So cup move करता है? No. How does it move? ये move ही नहीं करता. No, we will write here no. Does it move on its own? No. Is it living or non-living? This is non-living thing. Clear? Next question is question number 2. How do these things move? Match the followings. First one is boat. Boat कैसे move करती है? Boat water में move करती है और water को move करने में क्या help करती है? Air. So indirectly air. Air और water जो है वो boat को help करते हैं move करने में. Robot need battery to move. Clear? Next part is C. Are they living things? क्या ये दोनों things जो हैं वो living things हैं? No. These two things are not living things. These are non-living things.
बिकॉज दे कैन नॉट मूव themselves, ये खुद से मूव नहीं करते. अ बोट नीड एयर टू मूव एंड रोबोट नीड बैटरी टू मूव. आई होप वर्कशीट इज क्लियर टू यू ऑल. नाउ स्टूडेंट्स, यू हैव टू कम्प्लीट प्रैक्टिस क्वेश्चन नंबर 3. गिव 5 एग्जाम्पल्स ऑफ लिविंग थिंग्स एंड 5 एग्जाम्पल्स ऑफ नॉन लिविंग थिंग्स. आपको 5 एग्जाम्पल्स लिविंग थिंग के देने हैं, लाइक गर्ल, बॉय, एनिमल, बेबी. क्लियर? नेक्स्ट पार्ट इज 5 एग्जाम्पल्स ऑफ नॉन लिविंग थिंग्स लाइक टेबल, चेयर, पेन, बस, फैन. क्लियर? एंड यू हैव टू ऑल्सो डू प्रैक्टिस क्वेश्चन नंबर 4. नेम 3 थिंग्स दैट मूव बट आर नॉट लिविंग थिंग्स. दिस आर कार, फैन एंड रोबोट. क्लियर? सो यू हैव टू कम्प्लीट प्रैक्टिस क्वेश्चन नंबर 3 एंड 4. थैंक यू एवरीवन फॉर वॉचिंग दिस वीडियो.